भाई ट्रेन में भी स्टीयरिंग व्हील होता है और वो मजे में घुमाया भी जाता है। अब आप सोच रहे होगे, अरे ट्रेन तो पटरी पे चलती है, डायरेक्शन कैसे बदलेगा? तो सुनो, ये स्टीयरिंग दरअसल स्टीयरिंग है ही नहीं, इसका असली नाम है थ्रॉटल व्हील और ये काम करता है ट्रेन की स्पीड कंट्रोल करने का। क्लॉकवाइज घुमाओ गति बढ़ती है, एंटी क्लॉकवाइज घुमाओ गति घटती है। असल में ये व्हील एसी इलेक्ट्रिक का फेज एंगल बदलता है, जिससे वोल्टेज कंट्रोल होता है और वही स्पीड भी। अब भले ही आजकल फैंसी इलेक्ट्रॉनिक लीवर्स आ गए हैं, लेकिन कुछ पुराने ट्रेन्स में ये ओजी व्हील आज भी यूज होता है। और हाँ, एक और पुराना मेथड भी है जिसमें साइडवेज मूव होने वाला लीवर होता है।